बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। देसी ब्यूटी टिप्स में खुशामदीद। आज की वीडियो में मैं आपके लिए ख़तरनाक खर्राटों का कुदरती इलाज लेकर आई हूँ। बहुत से लोगों को सोते वक्त खर्राटे लेने की आदत होती है। बाज़ औक़ात ये खर्राटे इतने ख़तरनाक होते हैं कि पास लेटा हुआ कोई और इंसान सो ही नहीं सकता। इन खर्राटों की कई वजूहात हैं। सबसे बड़ी वजह नाक का बंद होना, इसके अलावा नाक की हड्डी का फट जाना और बाज़ औक़ात बहुत ज़्यादा थकावट से भी खर्राटे निकलते हैं। ये एक आम सी बीमारी है, लेकिन इसका बर वक्त इलाज ना कराया जाए तो ख़तरनाक सूरत इख्तियार कर लेती है। आज की वीडियो में मैं आपके पास एक नहायत आसान सादा सा नुस्खा लेकर आई हूँ, जिसके इस्तेमाल से इंशाल्लाह आपको कितने भी ख़तरनाक खर्राटे हों उससे निजात मिल जाएगी। तो चलिए शुरू करते हैं। मगर इससे पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा दें ताकि मुफीद और मालूमाती वीडियोज़ आप तक बआसानी पहुँच सकें। ये एक नहायत सादा लेकिन बहुत पावरफुल देसी नुस्खा है। करना आपने ये है कि गाय का खालिस देसी घी ले लें और उसे किसी ड्रॉपर में डाल लें। ये रात को सोते वक्त आपने नाक के दोनों तरफ 2-2 कतरे डालने हैं। 15 दिन में रिज़ल्ट आपके सामने होगा। कितने भी ख़तरनाक खर्राटे हों और नाक की बढ़ी हुई हड्डी हो, इंशाल्लाह नॉर्मल हो जाएगी। इसके अलावा दिमागी कमज़ोरी, याददाश्त की कमी और असाबी खिंचाव से भी इंशाल्लाह निजात मिल जाएगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो अपने प्यारों के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। इजाज़त चाहती हूँ। एक नई वीडियो के साथ हाज़िर होंगी। अल्लाह हाफ़िज़।